पहले असम और अब नेपाल। फिर पहाड़ों में ये तबाही बार बार क्यों आ रही है? नेपाल तिब्बत बॉर्डर पर अचानक आई भीषण फ्लैश फ्लड ने पूरे इलाके को तबाह कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक अब तक 160 लोगों की मौत हो चुकी है और 400 से ज्यादा लोग लापता हैं। बताया जा रहा है हिमालय के ग्लेशियर से बर्फ और चट्टानों का बड़ा टुकड़ा नदी में आ गिरा। इसके बाद पानी और मलबे का ऐसा सैलाब आया कि घर, सड़कें और बड़े पुल देखते देखते ही बह गए। रेस्क्यू टीमें लगातार कोशिश में जुटी हैं, लेकिन टूटी सड़कें, टूटे पुल और खराब मौसम ये कार्य को बेहद मुश्किल बना रहा है। अगर आपके सामने ऐसी सिचुएशन में सिर्फ 30 सेकंड हो तो सबसे पहली चीज आप क्या बचाएंगे? कमेंट्स में जरूर बताइए और ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।